नमस्कार मित्रों, क्या आप खांसी की समस्या से परेशान हैं? क्या आप दमे में उठने वाली खांसी से भी परेशान हैं? हाँ मित्रों, हमें होम्योपैथी में इन दोनों तकलीफों से बचने के लिए बहुत ही बेहतरीन दवाइयाँ उपलब्ध हैं। मैं डॉक्टर पूनम गुप्ता, होम्योपैथिक फिजिशियन, जो पिछले 30 ईयर्स से प्रैक्टिस कर रही हूँ, आज आपको एक बहुत ही बेहतरीन कफ सिरप बताऊंगी जो कि जर्मन मेडिसिन है, जर्मन रेक्वे कंपनी की है और खांसी में बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। किसी भी तरह की खांसी हो, सूखी खांसी हो या बलगम वाली खांसी हो, तो इस कफ सिरप को हम देते हैं। अगर एस्थमा की प्रॉब्लम है और उसमें बीच बीच में खांसी के अटैक्स आते हैं, तो भी इस कफ सिरप को दिया जाता है। गले में भारीपन हो जाता है, आवाज खराब होने लगती है खांसी के अंदर, तो भी इस कफ सिरप का इस्तेमाल किया जा सकता है। बच्चों में या बड़ों में, दोनों में ही ये लाभकारी है। इसके कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है। हाँ मित्रों, हम बात कर रहे हैं जट्यूसिन R8। आप देख रहे हैं रेक्वे कंपनी का जट्यूसिन R8 कफ सिरप। ये एक बहुत ही बेहतरीन कफ सिरप है जो कि किसी भी प्रकार की खांसी में आपको लाभ पहुंचाता है। मित्रों, खांसी बहुत प्रकार की होती है। अगर कोई खांसी ऐसी है जो कि बहुत पुरानी हो चुकी है और उसकी प्रॉब्लम रीजन नहीं पता कि क्यों हो रही है, तो बेहतर होगा कि हम एक चिकित्सक की सलाह करके जट्यूसिन सिरप को लें, क्योंकि इसके साथ अगर कोई और दवाइयों की हमें जरूरत है तो उनकी भी हमें आवश्यकता पड़ती है। मित्रों, आप इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। आप हमारे इंस्टा चैनल्स, यूट्यूब चैनल्स और व्हाट्सएप चैनल्स को भी सब्सक्राइब और फॉलो करें। आप ये मेडिसिन हमारी वेबसाइट www.medicinesmall.com से मंगवा सकते हैं। आप ये मेडिसिन दिल्ली के सीताराम बाजार क्लिनिक से भी खरीद सकते हैं। पर्सनल कंसल्टेशन के लिए, खांसी से संबंधित या अन्य बीमारियों के लिए कोई भी सलाह लेने के लिए आप अपने अपॉइंटमेंट बुक करवा सकते हैं। खांसी को अनदेखा ना करें, क्योंकि यह खांसी किसी गंभीर बीमारी का संकेत हो सकती है। इसलिए अपना बहुत ध्यान रखिएगा। धन्यवाद।